हाय फ्रेंड्स, मैं हूं पार्थ प्रैक्टिकल यूट्यूब चैनल पे आप सभी को मैं दिल से स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, मैं आज एक टॉय बनाया हूं। वो है कि एक छोटा साइज का टोटो जो कि बैटरी से और मोटर से चलता है। तो देखते हैं वीडियो को। और वीडियो को अगर अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक कर देना, उससे कि मुझे सपोर्ट मिलता है। तो देर किस बात की, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बोलना, अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स आज का इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।